Very good afternoon to all of you. I, Dr. Manoj Kulshrest, on my personal behalf and on behalf of Indira Gandhi National Open University, I welcome you all, those who are at our regional centers, the Hero Honda officials, the students with them, and IGNU regional center staff, regional directors, assistant regional directors, deputy directors there at the regional center, and the students here present with me of the Delhi center. They are here in the studios. So I welcome you all in this induction and orientation session of Certificate in Motorcycle Service and Repair program being conducted under IGNU Hero Honda Motorcycle Technician Competency Development Project. Here in this program, this is the first activity which we carry out for each batch, and this is the seventh batch of this program being initiated from November 1st, and it is for the 2 months duration, as you all know, November-December 2007. Before going into the further detail, I take this opportunity to introduce to you on my right Dr. S.K. Vyas, the co-coordinator of this project and actively involved in this program. He is with me. Towards his right, Mr. Amit Chopra from Hero Honda Motors Limited. He is here to answer your queries if pertains to the organization Hero Honda. And with the students here, some officials from Hero Honda and newly inducted center from Tilak Nagar, the center which has activated for this program, they are also here. I request the cameraman to show these Mr. Partha from Hero Honda, Mr. Pankaj, and Mr. Rohit from Hero Honda. They are here. I welcome you all, those who are in the studios and those there at the regional centers. Before going further details, I straightway go and welcome the new centers who have joined this program. This session, they are basically the Hero Honda Training Center Bhopal, Mr. Amod Dikshit, Mr. Amritpal Singh, Sri Guru Harkishan Industrial Training Center, Tilak Vihar, Tilak Nagar, New Delhi, and Dr. P. Murgayan, General Kariyappa Higher Secondary School, Chennai. I welcome these three institutes who are now the part of our program, and this takes the tally of our program study center or the training center from 11 to 14. The last cycle we had 11 centers, and this cycle we have the 14 centers. Another information I want to share with you, that these centers have been given the status of program study center vocational by the university's regional services division. The necessary decision has been made in the appropriate committees, and the notification to this effect will be issued soon, and that will be sent to all centers. So congratulations to all the centers that now they are the part of IGNU. They are the program study center vocational. We have called it vocational because for engineering program we have the program study centers in the engineering institutes, engineering college. For this kind of program where the vocational word has been added with the program study center, and all the centers activated for this program, from now it will be known as the program study center vocational, and that way we have the suitable banner of the board we can now put up in our centers to have a recognition that this is the program study center of Indira Gandhi National Open University. So I welcome all the three centers, and now we start the presentation. Program will be something I'll be presenting about this program. Before that, little bit, one or two slide on the university, and thereafter Dr. Vyas will come in for the evaluation part. Basically, this is the most important part in the program, that how you will be evaluated, which makes you eligible for the award of the certificate. That will be covered by Dr. Vyas, and any other implementation issue, if arises, then we have the opportunity to have Mr. Amit with us, who can answer all those queries. So with this background, I start this program, and for the benefit of viewers from Hindi speaking area, again and again this demand has come that I should also speak in Hindi. So I will try my best to explain to you in this program, as much as
हिंदी में और जितना अधिक से अधिक अंग्रेजी में मैं बोल सकूं दोनों भाषाओं का प्रयोग करूंगा। और मैं इस प्रोग्राम में आप सबको जुड़ने के लिए आपको आमंत्रण देता हूं। सबसे पहले कि आप इस प्रोग्राम में जहां भी आपको लगे कि आपका कोई क्वेश्चन है, आपकी कोई क्वेरी है, आपका कोई ऑब्जर्वेशन है, तो आप उसी समय हमें फोन कर सकते हैं। हमारे फोन नंबर्स थोड़ी देर बाद स्क्रीन पे निश्चित रूप से डिस्प्ले होंगे। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हमारा फोन नंबर है 2953-2844 एंड 2953-2845। इन दो नंबर्स पे, इसके अलावा एक टोल फ्री नंबर और है, उस नंबर पे भी आप फोन कर सकते हैं जो कि हमारे इग्नू स्टूडियो में लिया जाएगा और उस फोन के माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो आपसे यही अपील है, यही इंतजा है कि आप इस प्रोग्राम को अधिक से अधिक इंटरेक्टिव बनाएं, अधिक से अधिक फ्रूटफुल बनाएं, जिससे कि हम इस प्रोग्राम के माध्यम से अपने स्टूडेंट से जुड़ सकें, अपने ट्रेनर से जुड़ सकें, अपने लोगों से जुड़ सकें जो इस समय अन्य स्थानों पर बैठे हुए हैं। तो हम सबसे पहले शुरू करते हैं विश्वविद्यालय के बारे में, क्योंकि मैं समझता हूं कि कोई भी छात्र जो एक विश्वविद्यालय में दाखिला लेता है, ये उसका मौलिक अधिकार है कि वो उस विश्वविद्यालय के बारे में सबसे पहले जाने कि वो किस विश्वविद्यालय में अध्ययन करने जा रहा है और वो विश्वविद्यालय क्या है, उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उस विश्वविद्यालय के बारे में उसको जानने का पूरा अधिकार है। इसलिए मैं सबसे पहले विश्वविद्यालय के बारे में शुरू करता हूं। हमारा विश्वविद्यालय विश्व में दूसरे नंबर का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है। यदि आप इस विश्वविद्यालय या किसी भी विश्वविद्यालय में अध्ययनरत छात्रों की संख्या के ऊपर जाते हैं तो उस लिहाज से इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय विश्व का दूसरे नंबर का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है। और आज की तारीख में 130 से ज्यादा पाठ्यक्रमों में 14 लाख से ज्यादा छात्र अध्ययनरत हैं इस विश्वविद्यालय में। और हमारे विश्वविद्यालय के जो मुख्यालय, इस समय आप जहां बैठे हुए हैं, मैं इन छात्रों को संबोधित कर रहा हूं जो हमारे सामने स्टूडियो में बैठे हुए हैं, आप जहां बैठे हैं ये हमारे विश्वविद्यालय का मुख्यालय है, ये हेडक्वार्टर है। उस हेडक्वार्टर में EMPC है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रोडक्शन सेंटर है, जहां से ये प्रोग्राम देश के विभिन्न भागों में जा रहा है। तो ये मुख्यालय है। इस मुख्यालय के बाद और प्रोग्राम, आप जैसा कि जानते हैं कि हम डिस्टेंस एजुकेशन में डील करते हैं, तो हमारे लिए हमारे क्षेत्रीय केंद्र हैं और क्षेत्रीय केंद्र के बाद हमारे अध्ययन केंद्र हैं, जो स्टडी सेंटर हैं, जो कि जिला और तालुका लेवल पे और जगहों पर भी हैं। तो ऐसे 68 रीजनल सेंटर्स वी हैव अक्रॉस द कंट्री विच आर फंक्शनिंग फॉर डिफरेंट एडमिनिस्ट्रेटिव नीड्स ऑफ द स्टूडेंट एज वेल एज द एकेडमिक नीड ऑफ द स्टूडेंट्स, एंड दे आर एट डिफरेंट लोकेशंस, मोस्टली इन द स्टेट कैपिटल्स। And at the lower hierarchy, we have the study centers, program study centers, work centers. These are basically the centers where the student, they go and they get the contact sessions and the counseling from the counselors available at that center. Those centers are more than 1500 in numbers, and that too distributed geographically across the country. And Indira Gandhi National Open University is a national central university, but it has the international status also, because we have our presence in 37 countries where we have launched different kind of programs as per the need of that country's requirement. So that way we are the international status we have. We have our presence in 37 countries. इस विश्वविद्यालय का मैंने बताया कि 37 देशों में विभिन्न प्रकार के पाठ्यक्रम हम चला रहे हैं, उस देश की जरूरत के मुताबिक जहां पे छात्र अध्ययनरत हैं, और 37 देशों में हमारे पाठ्यक्रम इस समय हमने लॉन्च किए हुए हैं। जहां एक और विश्वविद्यालय अपने प्रोग्राम चलाता है, अपने पाठ्यक्रम चलाता है, उसी के साथ साथ जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, उन डेवलपिंग कंट्रीज को भी हम हेल्प करते हैं, उनको भी हम असिस्ट करते हैं, उनको भी सहायता करते हैं कि वो अपने जरूरत के मुताबिक प्रोग्राम बना सकें, और जिसमें अधिक से अधिक अध्ययन सामग्री बनी हुई जो इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी के पास है, उस पाठ्य सामग्री का उपयोग कर सके। तो ये जो है एक विवरण मैंने आपको दिया उस विश्वविद्यालय के बारे में जहां पे आप पढ़ने जा रहे हैं। आज आपका इंडक्शन एंड ओरिएंटेशन सेशन है, जहां पे कि आपको बताया जा रहा है कि आपको कैसे पढ़ाई करना है, इस प्रोग्राम में क्या क्या कंपोनेंट हैं, आपको ट्रेनिंग किस तरह से दी जाएगी, उस ट्रेनिंग के दौरान आपको किन किन केंद्रों पे जाना है, वहां पे आपको कितने दिन जाना है, किस समय जाना है, ये सारी जानकारी आपको इस एक घंटे के दौरान जो 2:30 से 3:30 तक का सेशन है आपको दी जाएगी। मैं आगे बढ़ता हूं। ऑब्जेक्टिव जो है हमारे विश्वविद्यालय के, वो आपके स्क्रीन पे इस समय देख सकते हैं आप, स्क्रीन पे ऑब्जेक्टिव्स हैं।
इन ऑब्जेक्टिव्स में एक सबसे बड़ी बात है कि जो रेड से लिखा हुआ डिसएडवांटेज सेगमेंट्स ऑफ द सोसाइटी और द मार्जिनलाइज्ड सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी, एज यू ऑल नो दैट वी हैव बीन एस्टेब्लिश्ड बाय एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट एंड द एक्ट कंटेन्स द मैंडेट फॉर द यूनिवर्सिटी टू स्टार्ट सम काइंड ऑफ प्रोग्राम फॉर दिस काइंड ऑफ पीपल, दोज हु आर द मार्जिनलाइज्ड और द डिसएडवांटेज सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी. दिस प्रोग्राम ऑल्सो कम्स अंडर दैट एंड दिस गिव्स एन अपॉर्चुनिटी द सेकेंड चांस ऑफ लर्निंग of the people working in motorcycle repair sector. Those who wants to pursue this course, they can take up this course. So these are the objectives of the university. Now on the screen you are seeing one triangle. This triangle is basically this depicts the HRD scenario in auto industry. This is the complete, you can see the manpower available in the industry. Normally it is always a triangular shape because the base is always wide, and as you go up there are the people who are less in number, less manager, then less general manager, then one CEO, that kind of thing. So that's why it has been shown by a triangle. We can divide this triangle as shown in three parts, and we can give the nomenclature also. Inke naam de sakte hain. Pehla wala level 1 hai, beech wala level 2 hai, और सबसे नीचे वाला लेवल 3 है, जिसको प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी, या दूसरी तरह से यदि हम कहें तो ट्रेड लेवल, सब प्रोफेशनल लेवल एंड प्रोफेशनल लेवल. एक नया शब्द यूज किया, सब प्रोफेशनल लेवल. सब प्रोफेशनल लेवल वो लोग हैं इस सेगमेंट में जो कि डिप्लोमा होल्डर्स हैं. हमारे अनुसार ये डिप्लोमा लेवल सेगमेंट है, डिप्लोमा लेवल मैन पावर का सेगमेंट है, और ऊपर वाला डिग्री लेवल का. ये डिप्लोमा से डिग्री जाने के लिए बहुत सारे माध्यम होते हैं कि कोई आदमी डिप्लोमा किया हुआ है तो डिग्री कर सकता है. पर इस सेगमेंट की यदि हम बात करें, जो सबसे नीचे का जो वाइड बेस है, जो पूरे इंडस्ट्री का बेस है, इसकी बात करें, जो लाल रंग से आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, इसकी यदि बात करें तो यह है ट्रेड लेवल. इसके लिए इसमें आते हैं ऑटोमोबाइल वर्कर, जो रिपेयरिंग का काम करते हैं, जो कि मैं मानता हूं कि उस इंडस्ट्री का बैकबोन है. उस ऑटोमोबाइल वर्कर के लिए ये प्रोग्राम हमने शुरू किया है, क्योंकि देश में आज तक कोई इस तरह का प्रोग्राम बना नहीं या बनाया नहीं गया. इवन आफ्टर 60 इयर्स ऑफ अवर इंडिपेंडेंस, तो हम इसकी बात कर रहे हैं, इस सेगमेंट की, जिसके लिए हमने ये प्रोग्राम तैयार किया है मोटरसाइकिल टेक्नीशियंस के लिए, सर्टिफिकेट इन मोटरसाइकिल सर्विस एंड रिपेयर. अब सवाल इसका यह है कि इससे जो आप लोग यहां पे काम, यहां बैठे हुए हैं, जो इसमें काम करते हैं, ऑटोमोबाइल सेगमेंट में है, ऑटोमोबाइल रिपेयर का काम करते हैं, इस सेगमेंट का, ट्रेड का सेगमेंट जो स्क्रीन पर आपको अभी दिखाया, फिर से आप उसे दिखाएं, उसमें जो वॉल्स हैं वो भी देखिए काफी थिक हैं, कि जो आपको कहीं अपॉर्चुनिटी नहीं है आगे बाहर जाने की. तो विश्वविद्यालय का काम है एक किसी भी इंसान को अपॉर्चुनिटी देना, उसको अवसर प्रदान करना, उसका वो लाभ उठाए, ये उसकी जिम्मेदारी है. आपने उसका लाभ उठाया, इसलिए आज आप यहां हैं, आपका इंडक्शन प्रोग्राम हो रहा है, आप आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं. इसके वॉल्स इतने ठीक है, और साथ में इसके साथ जो एक क्रॉस भी लगा हुआ था, इसका मतलब वो ऊपर भी नहीं जा सकते. तो हमारा ये पूरा प्रोग्राम CMSR प्रोग्राम इस सेगमेंट के लोगों के लिए है. ये पूरे इस ग्राफिक के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं और आपको दिखाना चाहता हूं. इसके बाद हम बात करते हैं कि ऐसा क्यों है कि देश में अभी तक इस तरह के सेगमेंट के लिए या इस वर्ग के लोगों के लिए कोई प्रोग्राम शुरू नहीं हो पाए. कारण क्या है? पहला कारण यह है कि इस तरह का कोई भी एकेडमिक एफर्ट अभी तक नहीं हुआ, देश की इतने साल की स्वतंत्रता के बाद भी. दूसरा बड़ा कारण यह है कि ये ऐसे लोगों की शिक्षा से संबंध रखता है जो लोग काम कर रहे हैं. आप सारे लोग काम कर रहे हैं, तो सबसे बड़ी दिक्कत यह होती है कि आप हमारे जो नॉर्मल कॉलेजेस होते हैं वो 10 से 5 तक आप वहां जा नहीं सकते, तो ये एक और प्रॉब्लम है. तीसरा है कि ऐसे लोगों की संख्या बहुत बड़ी है देश में, और वो भी अलग अलग जगहों पर है, ये एक और तीसरा कारण है. चौथा सबसे बड़ा कारण है कि ये ट्रेनिंग जो है इसमें काम सिखाना है, काम जानना जो है उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सीखना, काम को करके दिखाना, ट्रेनिंग पर्टेंस टू वर्क, ये सबसे बड़ी दिक्कत है इस प्रकार के प्रोग्राम में. और लास्ट में ये है, क्योंकि आप सारे लोग काम कर रहे हैं, काम करते हैं, तो इसलिए आपके जो एम्प्लॉयर हैं वो भी दिक्कत महसूस करते हैं आपको छोड़ने में इस ट्रेनिंग के लिए. तो इन लाइट ऑफ ऑल दिस ऑल रीजंस फॉर एब्सेंस ऑफ ट्रेनिंग अपॉर्चुनिटी, I would like to show the screen. इस पूरे कारण में यदि आप मेन रीजन फॉर एब्सेंस देखें, तो हमने इसमें ये सोचा कि ओपन लर्निंग एंड डिस्टेंस एजुकेशन इज द ओनली आंसर टू एड्रेस दिस टारगेट ग्रुप,
और इस बात को दिमाग में रखकर हमने ये प्रोग्राम बनाया है। अब इसमें सबसे बड़ा सवाल उठता है कि ये प्रोग्राम क्यों जरूरी है। आपके दिमाग में भी ये क्वेश्चन सबसे पहले आता होगा कि हम काम कर रहे हैं, हम कमा रहे हैं, ये प्रोग्राम क्यों जरूरी है। तो उसके ऊपर जो है ये ट्रेनिंग क्यों जरूरी है, सबसे पहले तो यही बात है कि आपकी जो स्किल है, जो आप काम करना जानते हो, आपकी जो दक्षता है उसका रिकॉग्निशन। दूसरी बात यह है कि आप यदि अच्छे से काम करेंगे तो आपका कस्टमर सेटिस्फाइड होगा, तो कस्टमर सेटिस्फेक्शन इज अनदर फैक्टर। वाइड एक्सेप्टेबिलिटी इन द इंडस्ट्री, जब आप इस सर्टिफिकेशन के साथ इंडस्ट्री में कहीं मूव करेंगे तो आपकी जो एक्सेप्टेबिलिटी है, आपकी जो स्वीकारता है वो भी बढ़ेगी। फैसिलिटेशन फॉर ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट, टुमारो इफ यू थिंक दैट यू वॉन्ट टू गो टू दुबई और मिडिल ईस्ट और गल्फ कंट्रीज समवेयर, दैट टाइम ऑल्सो दिस सर्टिफिकेट विल हेल्प यू इन गेटिंग यू द वीजा। एनहेंस्ड कॉन्फिडेंस, सबसे बड़ी बात होती है शिक्षा का, सबसे बड़ा एक जो योगदान होता है एक व्यक्ति में कि एक शिक्षित व्यक्ति यदि है तो उसका जो सोचने का नजरिया है, जो दूसरी चीजों काम करने का जो नजरिया है, देखने का जो नजरिया है वो बदल जाता है। और जब वो आप में आता है, वो नजरिया जब इस तरह से आपका बदलता है, वो जब आप में ये चीज आती है, ये क्षमता जब आप में आ जाती है, तो निश्चित रूप से ये क्वालिटी और प्रोडक्टिविटी को भी अफेक्ट करती है पॉजिटिवली। आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, आपके काम की गुणवत्ता बढ़ती है। तो इसलिए ये इस प्रकार के शिक्षा की जरूरत इस समुदाय के लोगों को भी है, इस वर्ग के लोगों को भी है। आपकी निश्चित रूप से जो आपके सर्विस कंडीशंस हैं, आपके जो वेजेस हैं, जो आपको पैसा मिलता है वो भी इससे बढ़ेगा जब आप सर्टिफिकेट लेके जाएंगे। और कल हो सकता है सरकार कोई ऐसा नियम ला दे कि काम करने वाले को इस तरह का लाइसेंस होना जरूरी है, तब भी ये सर्टिफिकेट उस लाइसेंस को लेने में आपको सहूलियत देगा। तो ये वो कारण है इसलिए ये ट्रेनिंग एंड सर्टिफिकेशन जरूरी है। ये एक जॉइंट वेंचर है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय और हीरो होंडा मोटर्स लिमिटेड का। इसमें कॉम्पिटेंसी बेस्ड वोकेशनल क्वालिफिकेशन सिस्टम हमने डेवलप किया है, उस बेसिस पे हम ये इसमें ट्रेनिंग देते हैं। कैसे ट्रेनिंग देते हैं मैं इसमें आगे आता हूँ। वाइल ऑल एकेडमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी लाइज विद इग्नू, द डिलीवरी ऑफ द प्रोग्राम इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ हीरो होंडा मोटर्स लिमिटेड, बिकॉज दे आर द इंडस्ट्री एंड बेसिकली दे हैव देयर ट्रेनिंग सेंटर। इनिशियली The 9 training centers of Hero Honda Motors Limited, we started this program, but now more and more institutes have expressed their willingness to join this program as the training center, and we welcome all. I request once again to all regional directors that in your region, if you look some institute for this program where the existing infrastructure and facilities available for this kind of training, please send us the proposal, we'll consider them, because this kind of program, basically the number of students, if you want to increase, it is not merely the number of students, basically the number of centers is to be increased, then only we can multiply the number in this program. Because for a particular center, the available infrastructure for this kind of training is limited. So we cannot take more than 25 students at one center. We cannot assign 500 students as we assign in other programs. There has to be 25 only in per center. So if we want to multiply the number, then we have to multiply the number of centers. So this is my request to all the regional center and the Hero Honda officials, wherever you find such kind of institute, please bring to the notice of the headquarter. And the institutes also, they are expressing, and we are sending those feedback to you, the regional centers and the Hero Honda concerned offices. So this is the competency based vocational system I was talking. इसमें बेसिक कॉम्पिटेंसी हम सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं, फिर परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स हमने उसके बनाए हैं, फिर हर स्टैंडर्ड के लिए परफॉर्मेंस क्राइटेरिया है जो कि आपको इवैल्यूएट करने में इवैल्यूएटर्स की मदद करेगा, और उस इवैल्यूएशन के लिए आपको कुछ एविडेंस, कुछ साक्ष्य आपको प्रस्तुत करने पड़ेंगे सामने कि आप वो काम कर सकते हैं, आपको करके दिखाना होगा एग्जामिनेशन में। इस तरह के 3 एविडेंस हमने बनाए हैं, परफॉर्मेंस एविडेंस, सप्लीमेंट्री एविडेंस और प्रायर अचीवमेंट एविडेंस। प्रायर अचीवमेंट एविडेंस में हमने आपके जो पहले आपने जो काम किया हुआ है उस काम को भी रिकॉग्नाइज करते हैं और उसके भी मार्क्स देते हैं, और आगे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको वो इस पूरे प्रोग्राम के दौरान कहां जाना है और किस तरह से आपका इवैल्यूएशन होगा। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि एक इलस्ट्रेटिव लिस्ट मैंने दी है जो कि परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स हमको इंडस्ट्री से मिले कि अंडरस्टैंड बेसिक टर्म्स एंड डेफिनेशन, ऑयल फिल्टर क्लीनिंग, कार्बोरेटर क्लीनिंग एंड ट्यूनिंग, ऑल दीज आर द स्टैंडर्ड्स विच वी गॉट। ओवर दीज स्टैंडर्ड्स वी हैव डेवलप्ड द कॉम्पिटेंसी स्टेटमेंट विच हैज बीन अनेक्स्ड इन बुक नंबर 3 इन योर कोर्स मटेरियल। वी कॉल हु
Bangalore. Bangalore, please go ahead. Hello, Bangalore. Hello. Yes. Sir, good afternoon, sir. Good afternoon. Sir, this is Jagdish PM from Bangalore Training Center, sir. Welcome. Please go ahead. This we wanted to ask about the this one, sir. Translation of the current training material which is given by IGNOU to its training, sir. You want translation in Kannad? Hello? You want the translation of these books in Kannad? Which language? Which language translation you are talking about? What, sir? Which language of translation you are talking about? We need it in Kannada, sir. You need it in Kannada. Kannada. Okay. Now, Mr. Jagdish, first thing, I congratulate you that you are taking first batch, I think, for seventh batch, the first time Mr. Jagdish is taking this. So, I congratulate and wish you all the best. Now, the question of translation of course material in Kannada, now this work has to be done by your center and our regional center in coordination. So, you have to only identify a person who can do the job, who can translate the things in Kannada. And we will make the payments and everything as per the IGNOU norms. So you just identify a person, a technical person having a good technical knowledge in mechanical and also at the same time Kannada language. So this is my answer for this. So you identify the person, we will make the payments and we will get the things translated in Kannada. So we were talking about this. Thank you. Thank you. One more request I will make to all centers that whenever you call, please tell me the exact number of applications which you have received, because I have the data for the last 2 days. So you please update your thing that how many applications you have received and how many students have enrolled. And second, another thing that how many booklets you are already having of this course material and how many more you want in Hindi and English. So I request all the centers, while giving your feedback, please keep these two points in mind. First is the number of application received, exact number, and second, the exact number of course material you require, keeping in mind the balance available with you. So these two. Now on the screen you can see, it is the at a glance of this program, where the level of program is a competency certificate of 2 months duration. It's a non-credit program. 850 rupees is the fee, and the mode of delivery is face-to-face for the contact session. In the 2 months program, there will be a 13 days contact. 13 din ke liye aapko contact session mein aana hoga, vivin jagahon par jana hoga in 2 mahino mein. And the courseware, jo course material humne iske liye banaya hai, wo 4 kitabe hai: starter kit, motorcycle service and maintenance, motorcycle repair and troubleshooting, and technician's workbook, basically your MIMO book which you are using during this program. ये डिटेल्स है आपके स्क्रीन पे, तीन किताबें जो हैं, स्टार्टर किट, मोटरसाइकिल सर्विस एंड मेंटेनेंस, मोटरसाइकिल रिपेयर एंड ट्रबल शूटिंग. मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ये किताबें सबसे पहले अंग्रेजी में बनाई गई थी और अब इसका हिंदी संस्करण भी हमारे पास उपलब्ध है. तो जो सेंटर अपने अपने ट्रेनिंग सेंटर में हिंदी में कोर्स मटेरियल चाहते हैं, वो कृपया जरूर मुझे इस समय बताएं कितनी कॉपी आपको चाहिए, जिससे कि मैं वो कॉपी जो है कल या परसों भेज सकूं आपको, जिससे कि वो आप छात्रों तक पहुंचा सके. तो ये जरूर बताइएगा. ये कोर्सवेयर है हमारा, और ये एक फोटोग्राफ मैं दिखाना चाहता था जहां पे कि हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर ने हमारी इन किताबों को रिलीज किया था, इस कोर्स मटेरियल को रिलीज किया था त्रिवेंद्रम में. इसके बाद मैं आपको ये जानकारी देना चाहूंगा जो कि बहुत ही जरूरी है अपने सारे छात्रों के लिए, कि आपको क्या क्या हेल्पिंग, आपके लिए सहायता केंद्र कौन कौन से हैं जहां से आप ये काम ये प्रोग्राम के समय पे आपको उपयोग में आएंगे. ये एक स्कीमेटिक है, कंसेप्चुअल स्कीमेटिक है, जिसमें कि आप लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे दो आपको नोट दिखाई दे रहे हैं, इग्नू रीजनल सेंटर जो आपकी सारी एडमिनिस्ट्रेटिव हेल्प के लिए है, और उसके नीचे है इग्नू हीरो होंडा प्रोजेक्ट ऑफिस इन इग्नू कैंपस, जहां पे व्यास साहब और मैं हमेशा आपके लिए मौजूद है आपकी कोई भी परेशानी हो. राइट हैंड साइड में यदि आप देखें तो हीरो होंडा ट्रेनिंग सेंटर, जो ट्रेनिंग सेंटर है जिसको कि आगे से हम प्रोग्राम स्टडी सेंटर वोकेशनल PSCV कहा जाएगा, वो ट्रेनिंग सेंटर है. और उसके नीचे जो है आपको हीरो होंडा डीलर्स वर्कशॉप, जहां पे आप 6 दिन के लिए लगातार काम करेंगे और आप रियल वर्ल्ड सिचुएशन में एक्सपोज किए जाएंगे, जहां पे कि आपको रियल वर्ल्ड चैलेंजेस मिलेंगे, जहां पे आपको ऐसी चीजें दी जाएंगी कि ये काम आपको करना है और नहीं कर पाए तो उसको बताया जाएगा कि कैसे करना है उन 6 दिनों में.
तो आप जो रियल वर्ल्ड सिचुएशन है, जो फील्ड में जो हो रहा है वो देखेंगे उन छह दिनों में इन हीरो होंडा डीलर्स वर्कशॉप में जब आप अटैच किए जाएंगे। पर इसके बीचों बीच में जो दिख रहा है वो आपके लिए सबसे ज्यादा आवश्यक है, वो लर्नर है, लर्नर का अपना एनवायरनमेंट है, आपके पास आपकी किताबें हैं, आपके पास अपना वर्क प्लेस है जहां पे किताबों में जो दिया हुआ है उन चीजों को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप कोई गाड़ी यदि सुधार रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, और उस समय यदि कोई चीज आपने उससे पहले एक रात पहले या दो दिन पहले पढ़ी है उस चीज को भी देखने की आप कोशिश करें, तो ये आपका अपना एनवायरनमेंट है जहां पे कि आपके पास किताबें हैं, आपके पास नॉलेज है और आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस तरह से ये चार सहायता केंद्र आपके पास हैं और खुद आप तो अपने सहायता कर ही सकते हैं, इसलिए आपको एक लर्नर्स ओन एनवायरनमेंट करके दिखाया हुआ है जहां पे कि आपको अपनी सहायता करनी है। हम आगे बढ़ते हैं, ये कुछ विवरण है स्क्रीन पे आप देखें पिछले छह साइकिलों का, जहां पे 703 अभी तक 700 से ज्यादा छात्रों को हमने ट्रेनिंग दे दी है और वो छात्र इस समय सर्टिफिकेट पा चुके हैं। और ये विवरण है कि पहले तीन साइकिल में हमने चार सेंटर्स में प्रोग्राम शुरू किया, उसके बाद चौथी साइकिल जो है चौथी और पांचवी 8 सेंटर्स में हुई, छठवीं साइकिल 11 सेंटर्स में हुई और अब सातवीं साइकिल जो है जिसका इंडक्शन ओरिएंटेशन में हम बैठे हैं, ये जो साइकिल है ये 14 जगहों पर होने जा रही है और इसमें करीब करीब 240 छात्र, एग्जैक्ट नंबर अभी मेरे पास नहीं है, पर 240 छात्रों के लगभग इसमें एनरोलमेंट होगा जो कि विभिन्न क्षेत्रों में इस प्रोग्राम में शिक्षा ग्रहण करेंगे। लखनऊ, हाँ प्लीज गो एट लखनऊ। लखनऊ आपसे एक ही इंतजार है कि आप जरा आपके पीछे के टीवी सेट का वॉल्यूम कम कर दें। हेलो, मैं वीके भोला बोल रहा हूँ, मैं यहाँ एक वर्कशॉप में वर्क मैनेजर हूँ। बताइए भोला साहब। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं काफी दिनों से आपके तीन सेमेस्टर में पढ़ा चुका हूँ, ट्रेनिंग दे चुका हूँ और हाँ, और मैं ये एक कमी महसूस ये की है कि आपका कोई लोकल एडवर्टाइजमेंट नहीं है, जो पेपर में हमारे मैकेनिक इसको पढ़े, लोकल मैकेनिक पढ़े और आपके फार्म वगैरह भरे। मैं जिनको मोटिवेट कर रहा हूँ वो लड़के तो आ रहे हैं 850 रुपए दे करके यहाँ पे हमारे लखनऊ ऑफिस में एप्लीकेशन दे रहे हैं। आज मैं आपका प्रोग्राम देख रहा हूँ, तो कोई एडवर्टाइजमेंट होना चाहिए। भोला साहब आपकी बात बिल्कुल सही है कि एडवर्टाइजमेंट पे हम निश्चित रूप से विचार कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ विचार करेंगे, हम ऑलरेडी इस पे विचार कर रहे हैं। पर भोला साहब आपका ऑब्जर्वेशन बहुत ही जरूरी हमारा होगा इस प्रोग्राम के बारे में कि आप इस प्रोग्राम के बारे में क्या सोचते हैं, इसकी जो मोडालिटीज है जो हाँ आपका प्रोग्राम बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है और जो लड़के जो मार्केट में काम कर रहे हैं वो इतने स्किल्ड नहीं है, उनको मैं स्किल्ड कर रहा हूँ। आपकी जो तीन किताबें हैं उनसे मैं पूरा उनको कंप्लीट पढ़ा रहा हूँ, इससे वो काफी हैप्पी हैं। तीन सेमेस्टर में मैंने पढ़ाया है और काफी उनको इसकी हेल्प मिली है। मैं इस प्रोग्राम के लिए आपको बहुत ही थैंकफुल और आपका बहुत ही धन्यवाद देता हूँ कि जो लोकल मैकेनिक हमारे हीरो होंडा बनाते हैं गलत औजार यूज कर रहे थे, अब इस प्रोग्राम के जरिए जिनको भी ट्रेनिंग दे रहे हैं वो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, मैंने इसका सर्वे भी किया है। चलिए धन्यवाद भोला साहब, आपका जो विचार था इसके एडवर्टाइजमेंट के मुतालिक वो मैंने नोट कर लिया और हम ऑलरेडी इस पे विचार कर रहे हैं। मैं चाहूंगा अमित साहब भी इसको अपनी जगह नोट कर लें क्योंकि हम इसको विचार कर रहे थे, तो निश्चित रूप से आगे इसमें बढ़ना पड़ेगा, हमें एडवर्टाइजमेंट सेंटर्स पे करने होंगे जिन जिन सेंटर्स पे जरूरत है। खैर हम आगे बढ़ते हैं, आपको मैंने ये बताया पुराने जितनी भी साइकिल्स हुई हैं उनके डिटेल। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इस प्रोग्राम में 5 कंपोनेंट हैं। सबसे पहला है इंडक्शन एंड ओरिएंटेशन सेशन जो कि पहली तारीख से लेकर दूसरे रविवार के बीच में किसी दिन होता है, इस पर्टिकुलर साइकिल में तीसरे रविवार के पहले हो रहा है क्योंकि पिछले रविवार के आसपास दिवाली का त्यौहार था इसलिए इसको हमने तीसरे रविवार तक रखा था। तो आज आप इस प्रोग्राम के इस कंपोनेंट में बैठे हुए हैं इंडक्शन एंड ओरिएंटेशन सेशन। इसके बाद तीसरे रविवार के बाद 18 तारीख से अगले 4 रविवार तक आपका होगा ट्रेनिंग एंड डेमोंस्ट्रेशन सेशन जहां पे आपको ट्रेनिंग सेंटर में जाना होगा, ये 4 लगातार संडेज को होगा। उसके बाद जो 6th-6th मंडे से जो इस साइकिल के लिए 7th हो जाएगा, 7th मंडे से जो सैटरडे आपको हीरो होंडा डीलर्स वर्कशॉप में जाना होगा जहां पे आपको 6 दिन लगातार न केवल
आपको काम सिखाया जाएगा, संघ में आपको इवैल्यूएट भी किया जाएगा। डॉक्टर व्यास अभी आएंगे और वो बताएंगे कि कैसे उस समय आपको काम करना है और कैसे आपको क्या इवैल्यूएशन मेथोडोलॉजी होगी उस समय आपके इवैल्यूएशन की। चौथा, फिर उसके बाद जब आप ट्रेनिंग ले लेंगे, आप जब काम करके खुद देख लेंगे, तब भी यदि आपके दिमाग में कोई चीज रह जाती है कि ये हमें अभी नहीं पता है, तो एक दिन आपको फिर दिया जाता है ट्रेनिंग सेंटर में, आप आइए सातवें संडे को और आप अपनी वो वरीज, आप वो डाउट्स क्लियर कर लीजिए। और फिर आठवें संडे, दो महीने का प्रोग्राम है, आठवां या नौवां संडे जो भी लास्ट संडे होगा, उस दिन आपका ट्रेड टेस्ट होगा। उस ट्रेड टेस्ट में आपको एग्जामिन किया जाएगा, आपका आपकी परीक्षा ली जाएगी। आपको लिखना कुछ नहीं है इसमें, सिर्फ आपको करके दिखाना है, क्योंकि मैंने बताया कि इस पूरे प्रोग्राम में जोर जो है सिर्फ इस बात पे है कि आपको काम आना चाहिए, आपको करके दिखाना है वहां एग्जामिनेशन बोर्ड के सामने कि आप वो काम कर सकते हैं। वो काम आपको लास्ट संडे को करना होगा, वो सारी चीजें आपको बताई जाएंगी जो आपके ट्रेनिंग मैनेजर होंगे कि आपको कैसे कैसे वहां पर करके दिखाना है। तो इस तरह से ये पांच कंपोनेंट है। एक ग्राफिक के माध्यम से हम फिर से इसको देखने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ये बहुत जरूरी है छात्रों के लिए कि वो समझ लें इस बात को। ये देखिए, नीचे आपको इसमें दिखाई दे रहे होंगे दो मंथ्स, ये प्रोग्राम दो महीने का है, पहला महीना और दूसरा महीना इसके, ये हैं रविवार, पहला दूसरा तीसरा चौथा और पांचवा छठवां सातवां आठवां। अब आप कहेंगे कि ये अलग अलग रंग से क्यों है, तो लीजिए आपको मैं बताता हूं ये अलग अलग रंग से क्यों है। ये पहला वाला जो है, जो पहला और छठवां है, ये नीला दिखाया हुआ है। नीले का मतलब है इसका कोई एक्टिविटी इस दिन नहीं होनी है, ये सेल्फ स्टडी का टाइम है, आपको खुद पढ़ाई करनी है। सेल्फ स्टडी इसके बीच में जब आपके पास किताबें हैं, आपको मैंने बताया आपका अपना वातावरण है, आपके पास अपना कोर्स मटेरियल है, तो आपको सेल्फ स्टडी इस बीच में करनी है। और इवन फर्स्ट एंड सिक्स संडे को भी कोई एक्टिविटी किसी सेंटर पे नहीं होनी, आपको अपनी पढ़ाई करनी है। दूसरी, तीसरी, चौथे और पांचवें संडे को, जो कि नारंगी रंग से दिखाया हुआ है, नीचे इंडेक्स में आपको दिखेगा ट्रेनिंग एंड डेमोंस्ट्रेशन सेशन, उससे पहले जो आज की एक्टिविटी है इंडक्शन एंड ओरिएंटेशन सेशन, जो कि दूसरे संडे से पहले है, अब आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा सबसे पहले नीले रंग में। इसके बाद हम आते हैं छठवें और सातवें संडे के बीच में, ये मैंने इसमें भरा रंग, और ये रंग हुआ हैंड्स ऑन जॉब ट्रेनिंग सेशन का, जो आप इंडेक्स में देख रहे हैं। ये वो टाइम है उन छह दिनों का जब आपको हीरो होंडा के डीलर्स वर्कशॉप में भेजा जाएगा और आप वहां पे ट्रेनिंग लेंगे और आप जो है करके देखेंगे, आपको बताया जाएगा कि कैसे कोई गाड़ी आपको सुधारनी है और क्या सही तरीका है उसको सुधारने का। देखिए, आप सब लोग काम कर रहे हैं इतने सालों से, मुझे मालूम है कि आपको सारा काम आता है, पर इस पूरे प्रोग्राम में जोर जिस बात पे है वो इस बात पे है कि आपको कोई भी काम सही ढंग से कैसे करना है। हमारे देश में कोई मैकेनिक बनता है तो वो इसी तरह से मैकेनिक बनता है कि पिछले 10 साल से वो काम कर रहा है, उसके उस्ताद जी जो बता रहे हैं वो काम करता आ रहा है और एक दिन वो भी एक अच्छा मैकेनिक बन जाता है। इसमें कोई डाउट नहीं है और इसमें कोई खामी नहीं है इस मेथड में। हमारे जैसे देश के लिए ये सबसे अच्छा मेथड है कि एक से एक सीखे और आगे बढ़ता जाए। पर उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो होती है वो सिर्फ एक ही होती है कि जो गलतियां आपके मास्टर या उस्ताद जी कर रहे हैं पिछले इतने सालों से, वो उसी तरह से आपको सिखा देते हैं और वो गलतियां आगे आप भी करते हैं। तो इस पूरे प्रोग्राम का उद्देश्य सिर्फ ये है कि आपको ये बताया जाए कि ये वाला काम आप करते तो हैं, पर ये आप गलत ढंग से करते हैं, इसका सही तरीका ये है करने का, जो आपको इस ट्रेनिंग के दौरान, इस हैंड्स ऑन जॉब ट्रेनिंग के दौरान, आपके डेमोंस्ट्रेशन एंड ट्रेनिंग सेशन के दौरान ये सारी चीजें आपको बताई जाएंगी। हम फिर से वापस लौटते हैं इस पर्टिकुलर साइकिल के लिए। गलती से स्क्रीन पर सिक्स लिखा हुआ है, ये सेवन साइकिल है। इस सेवन साइकिल में आज हम बैठे हैं नवंबर 14, 2007 को, और डेट्स इसमें दी हुई हैं ट्रेनिंग एंड डेमोंस्ट्रेशन सेशन नवंबर 18 और 25 और दिसंबर 2 और 9, 2007। दिसंबर 17 से लेकर 22 तक आप जाएंगे हीरो होंडा के डीलर्स वर्कशॉप में। कंक्लूडिंग काउंसलिंग सेशन के लिए आप आएंगे दिसंबर 23 को और आपका एग्जाम लिया जाएगा ट्रेड टेस्ट दिसंबर 30 को। तो ये इस साइकिल के लिए है। माफ कीजिएगा, ऊपर जो है ये सिक्स साइकिल लिखा हुआ है जो कि सेवन साइकिल होना चाहिए। इसके बाद मैं आपको वो लिस्ट दिखा रहा हूं इस समय स्क्रीन पे जो कि हमारे एग्जिस्टिंग ट्रेनिंग सेंटर्स हैं। ये हीरो होंडा के 9 ट्रेनिंग सेंटर, दिल्ली, पुणे, कोलकाता, बैंगलोर, हैदराबाद, चेन्नई, बड़ौदा, लखनऊ, भोपाल एंड गुवाहाटी। उसके अलावा डॉन बॉस्को व्यावसायिक प्रशिक्षण केंद्र पुणे, श्री गुरु हरकिशन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग सेंटर दिल्ली, पीपल्स कॉलेज मित्र निकेतन तिरुवनंतपुरम, एंड लास्टली आई अफ्रेड इफ इट इज नॉट कमिंग ऑन योर स्क्रीन द लास्ट नंबर इज
last name is General Kariappa Higher Secondary School, Chennai, because due to some technical problem in PowerPoint, I think the last name is not being displayed on the screen, but it is there in the computer, it is there in the program. The last is General Kariappa Higher Secondary School, Chennai, where I will be visiting tomorrow, day after tomorrow, and we'll be discussing with them. But they have enrolled their students and they are starting this program. I again welcome General Kariappa Higher Secondary School to our fold. Now, this is a photograph where we signed an MOU with Don Bosco Vyavsayik Prasikshan Kendra in Pune Regional Center. This photograph is for you. प्रपोज्ड ट्रेनिंग सेंटर इस प्रोग्राम के हैं, जहां बीजी एंड सेंटर किरकी आर्मी का ट्रेनिंग सेंटर है, वो अपने अपने जवानों के लिए ये प्रोग्राम शुरू करना चाहते हैं। इंडो डेनिश टूल रूम जमशेदपुर ने इच्छा व्यक्त की है, जिस प्रकार से टीआरटीसी गुवाहाटी में ये प्रोग्राम शुरू हुआ है, उसी प्रकार से इंडो डेनिश टूल रूम, जो कि अगेन एमएसएमई मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस का एक इंस्टीट्यूट है, वो ये प्रोग्राम शुरू करना चाहते हैं। श्री के कृष्ण स्वामी नायडू इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग सेंटर कोयम्बटूर हैज एक्सप्रेस्ड इट्स विलिंगनेस to join with us for this program. I'll be visiting Coimbatore day after and again I'll discuss with them regarding this program. Shri Guru Tegh Bahadur Industrial Training Center, New Delhi, unka bhi proposal hai, unki management se kuch clarity unko chahiye, wo baat chal rahi hai, jaise wo issue resolve hoga, hum usko program banayenge. Rootside Institute, Gurgaon mein, unse bhi hamari baat hui hai aur wo bhi apne management se iske bare mein discuss kar rahe hain. Aur lastly, Chavotar Institute of Technology, Changa Anand, in Ahmedabad region, this is also an engineering college willing to associate with us in terms of program study center for the delivery of this program. So these are the proposed training. Pardon? Chennai. Chennai. Please go ahead. Hello. Yes. Hello. Yes, Chennai, go ahead. Hello, Chennai. Yes. Sir, I am studying in last 6th SIT class. Yes, yes, go ahead. I'm studying in last 6th class. I don't have that education for that. So I need 6 classes more. We could not understand what exactly you want to pass. No, he is telling perhaps he doesn't have his certificate of passing 7th or something. No, we don't need any certificate. We don't need any certificate for this program. It's basically for... Hello. Hello. Can you disconnect the call and again call back? You please disconnect just now and again call. Yeah, that is better. Let him call it again. Then, वैसे सबकी जानकारी के लिए बता दें कि इसमें कोई शैक्षणिक योग्यता हमने नहीं रखी है। तो ये है कि जैसे आप ये कहें कि भाई हमें लिखना पढ़ना हम समझ सकते हैं, तो इतना काफी है। बिल्कुल। आप इस प्रोग्राम के लिए यदि कोई फंक्शनली लिटरेट है, वन हु कैन रीड राइट एंड अंडरस्टैंड, लिख पढ़ और समझ सकते हैं, वो काफी है इस प्रोग्राम के लिए। हमने इसमें कोई भी शैक्षणिक योग्यता का मापदंड नहीं रखा है। फॉर्मेट ऑफ पार्डन भोपाल। भोपाल। यस। हेलो। यस। हेलो। हेलो। हाँ, गो अहेड भोपाल। नमस्कार। नमस्कार। ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है कि हमारे बीच में हीरो होंडा और इग्नू के साथ ये कॉलेब्रेशन से जो प्रोग्राम शुरू हुआ है। डॉक्टर तिवारी प्लीज वो अपना वॉल्यूम कम कर लीजिए। डॉक्टर तिवारी आई रिक्वेस्ट प्लीज। हमारे बीच में 15 जो लर्नर्स हैं वो आए हुए हैं यहाँ पर रीजनल सेंटर में, और हीरो होंडा से मिस्टर दीक्षित आए हैं, उनके एक सहयोगी भी हमारे साथ हैं, और मैं इन सभी की तरफ से आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। और ये छात्र आपके प्रति कृतज्ञता जाहिर कर रहे हैं कि भोपाल के लिए आपने भोपाल रीजनल सेंटर पर हीरो होंडा का एक प्रोग्राम शुरू किया है, जिससे लोग बहुत ही इन्फ्लुएंस में प्रभावित हैं और जीवन में नई उम्मीद देखते हैं लोग। इनमें से कोई, मैं चाहता हूँ एक छात्र यहाँ बात करे कोई। प्लीज नमस्ते। नमस्कार। हेलो। हाँ बताइए। हाँ, मैं कैलाश सागर बोल रहा हूँ सर। हाँ बोलिए। बताइए बताइए। भोपाल से। बताइए साहब। जी है। अच्छा, हमारे ठीक है हम। हाँ, ये बताइए। अच्छा, आप हमें ये बताइए, क्या नाम से बोलो, आप हमें ये बताइए कि आपको इस प्रोग्राम के बारे में कैसे पता चला। जी ये भोपाल से पता चला था सर, शोरूम वालों ने पहुंचा था।
अच्छा शोरूम से पता चला था, चलिए ठीक है। तो आप भी आगे बताइए ना कई लोगों को, आप भी आगे जाके बताइए ना सर, जो भी सहयोगी है मेरे साथी है सभी को बता। बिल्कुल इसी तरह से ये प्रोग्राम बुलंदियों पे पहुंचेगा और आप लोगों का सहयोग इसके लिए अपेक्षित है, जो कि हमें मिल भी रहा है। और आपके आपके इस प्रोग्राम में आपने एडमिशन लिया, धन्यवाद। हम चाहेंगे कि आप जो आशाएं रखते हैं वो हम पूरा कर सके और आप भी अपने दोस्तों को बताएंगे। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर तिवारी दीक्षित साहब, अमोक दीक्षित, आपका मैंने पहले ही वेलकम किया था शुरुआत में कि ये प्रोग्राम भोपाल में सबसे पहले जो शुरू होना था पर किन्हीं कारणों से उस समय नहीं हो पाया, पर चलिए अब सेवन साइकिल में भोपाल सेंटर भी हमसे जुड़ गया है। स्क्रीन पे मैं जल्दी से खत्म करूंगा, फॉर्मेट आपको दिखा रहे हैं, इस तरह का सर्टिफिकेट आपको दिया जाएगा और इसके तुरंत बाद ये कुछ फोटोग्राफ्स हैं जहां पे कि पुणे में हमने ये सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी की थी और उसके बाद कलकत्ता में। इसके बाद मैं अपने आप को विराम देता हूं और नाउ आई रिक्वेस्ट माय को कोऑर्डिनेटर डॉक्टर व्यास टू कम अप विथ इवैल्यूएशन मेथोडोलॉजी, जो मेन उसके मुद्दे हों, मेन पॉइंट हों, जल्दी से वो करें जिससे कि हम 15 मिनट में बचे हुए अधिक से अधिक टाइम को इंटरेक्शन के लिए यूज कर सकें। प्लीज डॉक्टर व्यास। हाँ जी साहब, नमस्कार सभी को। देखिए इस प्रोग्राम में आपका जो इवैल्यूएशन होना है वो बहुत ही साधारण तरीके से, किसी भी तरह के, जैसे भी डॉक्टर मनोज ने आपको बताया कि हम किसी भी तरह का आपका रिटन एग्जाम नहीं लेते हैं, उसमें आपको कुछ वहां काम करना है, करके दिखाना है और साथ में हम आपसे कुछ प्रश्न पूछ सकते हैं जो आपको मुंह जवानी ही उनका जवाब देना है। सो हेयर यू विल बी इवेल्युएटेड नॉट बाई एनी रिटन टेस्ट, बेसिकली वी विल बी सिंपली पुटिंग यू टू ए सिचुएशन वेयर यू मे हैव टू रेक्टिफाई ए डिफेक्ट इन ए मोटरसाइकिल और यू मे हैव टू फाइंड आउट ए डिफेक्ट और यू मे हैव टू सर्विस ए मोटरसाइकिल सम पार्ट ऑफ इट यू मे हैव टू सर्विस। बिसाइड्स दैट वी मे ask you some questions on that, so there is no written examination, that is number one. Now how we will be screen pe dikhayega aap sara, dekhiye ye to abhi Dr. Manoj ji ne aapko dikhaya tha ki kis tarah se ye sare aapke sunday wagera plan kiye gaye hain, kis tarah se aap self study karenge chhatve saatve saptah ke beech mein aap kisi na kisi study center pe jo ki dealers workshop hai wahan pe aap apni practice session karenge। तो ये जो प्रैक्टिस सेशन है इसमें भी आपके जो वहां पे फोरमैन होंगे या जो उस्ताद जी होंगे वो आपको एवेल्युएट करेंगे, वहां पे वो आपका मूल्यांकन करेंगे आपके काम करने के तरीके का, वहां सीखते भी जाएंगे और वो आपका मूल्यांकन भी करेंगे। इसके लिए हमने एक लर्नर्स रिकॉर्ड बुक, आपकी छोटी सी एक किताब होगी जिसमें चार पेज है, उसमें आपको किस दिन आपने वहां पे काम किया वो सब रिकॉर्ड किया जाएगा और साथ में हर दिन के 10 नंबर हैं, 10 अंक हैं। अच्छा डॉक्टर मनोज अभी आपको वो दिखाएंगे कि किस तरह का लर्नर रिकॉर्ड बुक है और क्या हमारा कोर्स मटेरियल है। कैमरा कैन यू पुट देयर, कैमरा लीजिएगा इस पर। ये है, ये हमारी लर्नर रिकॉर्ड बुक है, तो इसमें बेसिकली कुल चार पेज हैं और ये बीच का हिस्सा है जिसमें आपका सारा रिकॉर्ड रखा जाएगा कि आप ये इस दिन जो है हीरो होंडा के ट्रेनिंग सेंटर पे गए या किसी दूसरे ट्रेनिंग सेंटर पे गए, किस दिन फिर आपने अटेंडेंस है और एक तरफ इवैल्यूएशन है। हाँ, तो ये इवैल्यूएशन के जो है हमारे, हमने आपको बताया कि इवैल्यूएशन आपका जब 6 दिन आप डीलर वर्कशॉप पे होंगे तो वहां पे आपका 6 दिन इवैल्यूएशन होगा, हर रोज के 10 अंक हैं तो टोटल 60 नंबर उसके हो गए और साथ में 10 अंक इस बात के हैं कि आपका ओवरऑल बिहेवियर कैसा है। अगर आप किसी से इंटरेक्ट करते हैं वहां पे, किसी के साथ बातचीत करते हैं, जैसे कोई कस्टमर आया उसकी कोई जरूरत पड़ी, कोई चीज आपको एक्सप्लेन करनी पड़ गई, तो आप किस तरह का बर्ताव सभी के साथ करते हैं, 10 नंबर इस बात के हैं। तो टोटल 70 नंबर के लिए आपको वहां पर एवेल्युएट किया जाना है, उस 70 में आपको 35 अंक पाना जरूरी है। तो ये जो है एक एवेल्युएशन है हमारा। इसके अलावा जो दूसरा है वो होता है हमारा ट्रेड टेस्ट। तो ट्रेड टेस्ट के दिन जो है, आप नया स्लाइड लेंगे, बिल्कुल हम इसमें ये जो टर्मिनोलॉजी यूज की गई है उसको हम यूज नहीं कर रहे हैं कि परफॉर्मेंस एविडेंस, सप्लीमेंट्री एविडेंस, प्रायर अचीवमेंट, ये मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया। हाँ, तो इसमें क्या होगा कि जब आपका ट्रेड टेस्ट होगा तो इस टेस्ट में जो ट्रेड टेस्ट आपका हीरो होंडा के वर्कशॉप के अंदर होगा, हीरो होंडा के जो ट्रेनिंग सेंटर होगा वहां पे जाके होगा,
उसमें जो है जो ट्रेनिंग मैनेजर है वहां पे वो उसके चेयरमैन होंगे, साथ में जो है आउटसाइड एक्सपर्ट होंगे वहां पे, जो बाहर से बुलाए गए दो व्यक्ति होंगे जिनको कि इस व्यवसाय की अच्छी जानकारी है, एक्सपर्ट है उसके, वो होंगे, और साथ में एक इग्नू का नॉमिनी भी होगा वहां पे, मतलब इग्नू को रिप्रेजेंट करते हुए कि भाई सब चीज जैसी हमने डिजाइन की है उसी तरह से काम किया जा रहा है, वो लोग वहां पे होंगे। व्यास जी, इसमें थोड़ा सा मैं ये बताना चाहूंगा, जो हमने उसमें इग्नू नॉमिनी फ्रॉम रीजनल सेंटर कहा है, उसको जब ये संख्या बढ़ रही है, जो सेंटर बढ़ रहे हैं, एक ही रीजन में तीन तीन सेंटर हो रहे हैं, तो हम समझते हैं रीजनल सेंटर हमारे ऑलरेडी काफी वर्क के तले दबे हुए हैं, तो उनसे जो ये एक्सपेक्ट करना कि वो तीन सेंटर्स पे अपने बंदे भेज देंगे या उनके एआरडीज या रीजनल डायरेक्टर कोई जा पाएंगे, वो मुश्किल काम है। तो उसको हम ये कर सकते हैं कि इग्नू नॉमिनी, नो दैट्स व्हाट आई सेड, आई यूज द वर्ड, बट ऑफ कोर्स इन द डॉक्यूमेंट्स पर इट इज अपीयरिंग लाइक इग्नू नॉमिनी फ्रॉम रीजनल सेंटर, सो नाउ विल अमेंड दैट, वी विल अमेंड दैट एंड इट विल बी रेड एज इग्नू नॉमिनी, सो इट मे बी nominated by the regional center, or if they find it difficult or there is some problem, then certainly from the headquarter we will help them. Yeah, that we will nominate a person for that assessment. अच्छा, so as I said कि now जब आप trade test के लिए आएंगे तो trade test में हम क्या करते हैं कि आपको कोई काम देंगे कि भाई ये काम करके दिखाइए, वो अगर आप काम करके दिखाएंगे तो उसके अंक है, उसके अलावा उस काम को सही ढंग से किया आपने, भाई एक तो है कि आपको जानकारी है और आपने कर भी दिया, लेकिन क्या मान लीजिए जैसे हमने कहीं कहा है कि क्लच प्लेट का क्लच लीवर का क्लीयरेंस इतना कुछ होना चाहिए, 2 मिलीमीटर होना चाहिए, 3 मिलीमीटर होना चाहिए, या फिर जैसे कहा कि ब्रेक्स है तो ब्रेक लीवर का प्ले कितना होना चाहिए, तो अगर आपने वो सेट जो स्टैंडर्ड हीरो होंडा के जो प्रेस्क्राइब है मैनुअल में जो, अगर आपने उसी तरह से बिल्कुल उसको कर दिया तो वो आपको आना भी चाहिए और वो करना भी चाहिए आपको। या जैसे बैटरी का आपको काम दिया गया कि बैटरी की चार्जिंग प्रॉपर नहीं हो रही, तो आपने उसको ठीक भी किया, ठीक करने के बाद अब आपने देखा कि नहीं उसकी जो प्रॉपर स्पेसिफिक ग्रेविटी है पानी की, जो आपका एसिड है वहां पर, वो प्रॉपर स्पेसिफिक ग्रेविटी तक अगर आपने रखा उसको और आपको जानकारी है तो इस बात के भी नंबर होंगे वहां पर। सॉरी, तो यहां पर आपका क्या होगा कि एक तो आपने वो करके दिखाया, करके दिखाने मतलब वो आपको जरूरी है कि दैट यू मस्ट क्लियर इट। दूसरी चीज हमने बताई आपको कि आपने उस स्टैंडर्ड को मीट किया जो प्रेस्क्राइब किया गया है, ये स्टैंडर्ड सारे हमारे कुछ एग्जांपल्स तो हमारी बुक्स के अंदर दिए गए हैं, कुछ जो है आपके उस्ताद जी और जो ट्रेनिंग सेंटर पे जो आप सीखेंगे वहां पे ये सारी चीजें बताई जाएंगी। प्लस क्या होता है कि जिस मोटरसाइकिल पे आपको सिखाया जाएगा उसका एक मैनुअल होता है, उस मैनुअल में सारे स्पेसिफिकेशंस दिए होते हैं, तो उनको जरूर आपको समझ में आना चाहिए और उसको जो काम करना है वो उसी तरह से करना है कि आप जो है वो स्टैंडर्ड को मीट कर पाए। ये दो चीजें होना बहुत जरूरी है, अगर आप इन चीजों में फॉल्टर करेंगे तो फिर वो जो एग्जामिनेशन बॉडी वहां पर बैठी हुई है वो आपको पास नहीं करेगी और आपको ये कहेगी कि पहले और काम सीख के आओ, दोबारा से इस तरह से करो, तभी हम आपको ये सर्टिफिकेट देंगे। ये बहुत जरूरी चीज है, इसका खास ध्यान रखिएगा। जो व्यास जी ने अभी आपको बताया कि जो काम आपसे एक्सपेक्टेड है वो आपको आना चाहिए, तभी सर्टिफिकेट मिलेगा, अन्यथा हो सकता है कि जो आने में भी वो स्टैंडर्ड मीट करना है, क्योंकि देखिए आगे चल के हो क्या रहा है कि टेक्नोलॉजी इतनी तेज बदल रही है कि सारी चीजों में प्रिसीजन की जरूरत है। भाई आज मोटरसाइकिल 80 किलोमीटर और 100 किलोमीटर पर लीटर का एवरेज कैसे दे रही है, वो इसी वजह से दे रही है, अगर आपने वहां पे थोड़ी सी भी गड़बड़ी कर दी तो कस्टमर आपके पास दूसरे दिन ही आएगा कि साहब हमको 80 किलोमीटर पर लीटर की मोटरसाइकिल कह के बेचा था और हम आपने सर्विस किया और ये तो 30 ही देने लगी अब। तो ये बहुत जरूरी चीज, ठीक है। तो जितना अच्छा आप काम सीखेंगे और स्टैंडर्ड को मीट करेंगे उतनी ही ज्यादा आपकी डिमांड होगी मार्केट में। व्यास जी, एक बार फिर से रिक्वेस्ट कर लें, जो सेंटर अपने बचे हुए हैं जिनसे हमने अभी तक नहीं सुना, पर्टिकुलरली अहमदाबाद, मुझे बताया गया कि बड़ौदा के स्टूडेंट इस बार अहमदाबाद में सबके सब हैं अहमदाबाद रीजनल सेंटर में। Definitely we would like to listen from Ahmedabad. We have not heard anything from Kolkata. Trivandrum, Cochin, Trivandrum. So these centers, I request again, time is less. So please call and give us your attendance if who are there. सब किसी वजह से अगर STD हुआ काम नहीं कर रही है तो कम से कम 1811-23-45 हमारा जो टोल फ्री नंबर है उस पर कॉल कर ले, जो कि स्क्रीन पर भी दिखा सकते हैं हम। चलिए, अच्छा आप जैसे बात कर, अच्छा दूसरा क्या होगा वहां पर कि जब आपको ये तो हो गया कि आपने जो काम करके दिखाया वहां पे उस बात के एवेल्युएशन हुआ,
फिर दूसरा है कि जब आपको बुलाएंगे वहां पे तो आपसे कुछ पूछेंगे कि भाई एक काम तो आपने करके देखा, ये तो हमेशा नहीं होता संभव कि आपको मोटरसाइकिल के सारे काम करवा के उसी समय देखे जाएं, पर हां ये चीज हम जरूर उम्मीद करेंगे कि आपको सारे काम आने चाहिए। तो ये चीजें फिर हम आपको आपस में जो वार्तालाप होती तो फिर आपको सामने बिठा करके पूछते हैं कि भाई ये बताइए कि मोटरसाइकिल है ये चलते ही बंद हो जा रही है या चल नहीं रही है, तो क्या क्या कारण हो सकते हैं। तो ये सब आपको आना चाहिए, ये चीजों में आपको बिल्कुल दक्ष होना चाहिए, क्योंकि जब आप दक्ष होंगे तभी आपको ये सर्टिफिकेट मिलेगा। सर्टिफिकेट मिलेगा और आपको सारा काम आता है तभी आपसे लोग संतुष्ट होंगे, और जब काम अच्छा करोगे तो नेचुरल है आपका जिसके यहां भी आप काम करते हैं वो भी आपको छोड़ना नहीं चाहेगा कभी। अगर आप उसको धमकी भी दोगे कभी कि भाई नहीं हमारा तो 500 रुपये पगार और बढ़ाओ, हो सकता है कि आपकी 500 रुपये पगार भी बढ़ाएगा, क्योंकि आप तो उसके लिए काम करके दे रहे हैं। तो लिहाजा इन चीजों का सारा सही ढंग से ध्यान रखिएगा, और मेरे ख्याल में मैं इसमें इतना ज्यादा डिटेल में ना जाऊं, क्योंकि ये हमारे उनके कंजम्पशन के लिए है जो लोग वहां पे इवेल्यूशन में आते हैं। पर मोटा मोटा जो आपको समझ में आना चाहिए वो ये है कि काम आपको सारे करने आने चाहिए, सर्विसिंग के जो भी उसमें सिखाए गए हैं, ट्रबल शूटिंग आपको आनी चाहिए। गुवाहाटी प्लीज। यस प्लीज। हेलो। हाँ यस। हेलो। हाँ बताइए बताइए गुवाहाटी। हाँ जी हेलो। हाँ सर मैं रतन बोल रहा हूँ गुवाहाटी से। नमस्कार। नमस्कार। अच्छा हम लोग का यहाँ ये सेकंड बैच जो स्टार्ट हो रहा है सर। हाँ। उसमें 20 लड़कों ने भाग लिया है जी। अच्छा उसमें से ये कुछ लड़कियाँ जो बोल रहे हैं हम लोग यहाँ में आसामी हिंदी का जो ये सॉरी अंग्रेजी का मिला है और हिंदी का भी मिला है जी। आसामी के लैंग्वेज के लिए थोड़ा सा कुछ रिक्वेस्ट कर रहे हैं। अच्छा इसके लिए जैसा अभी डॉक्टर मनोज जी ने पहले भी बताया था कि कुछ काम किया भी है, यदि मैडम वहाँ पे हैं तो मैडम से मैं जानना चाहूंगा कि शायद वो काम चल भी रहा था और किसी स्तर पे होगा इस समय। हमने निश्चित रूप से ये काम लिया था कि हम उसको असमीज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं और उसके लिए जो भी रिक्वायर्ड अप्रूवल और परमिशन थी वो नॉर्थ ईस्ट प्रोजेक्ट से ऑलरेडी दी जा चुकी है आरसी गुवाहाटी को, तो ये काम निश्चित रूप से चल रहा होगा जो कि निकट भविष्य में कंप्लीट हो जाएगा और इस मटेरियल का ट्रांसलेटेड फॉर्म इन असमीज विल बी अवेलेबल टू द स्टूडेंट्स इन नॉर्थ ईस्ट। आई होप सो। देखिए हम लोगों ने प्रोजेक्ट में ऑलरेडी ये डिसीजन लिया हुआ है कि जितनी ज्यादा से ज्यादा क्षेत्रीय भाषाओं में हम इसका ट्रांसलेशन कर सके। अब ये जरूर है कि हाँ थोड़ा सा समय उसमें लगता है, लोगों को इसमें आके पार्टिसिपेट करना है, हमारे रीजनल सेंटर से लोग आगे आए और साथ में ट्रेनिंग सेंटर्स जो भी है जो भी इसमें अपनी मदद करना चाहते हैं जो भी इस बीड़ा को उठाना चाहते हैं कि हाँ हम यहाँ पे आदमी हैं ये हमारा काम करके दे देगा, उससे उनको करवाने की पूरी छूट है, सिर्फ हमको कॉन्फिडेंस में ले लें, हमको बता दें कि भाई हम इससे काम करवा रहे हैं और जो भी नॉर्म्स हमने इसके प्रेस्क्राइब किए हैं हम उनको ये सारे डिटेल्स प्रोवाइड कर देंगे। और इसी तरह से हमने इसको अभी तक जो है हिंदी में ट्रांसलेट करवाया है, तमिल में बहुत ही एडवांस स्टेज में है, हो गया, और अभी जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि असमी में भी ऑलरेडी मलयालम शुरू हो चुकी है, मलयालम में काम चल रहा है। तो हम आप सबसे सहयोग की आशा करते हैं कि आप इसमें हमारा सहयोग करें मटेरियल ट्रांसलेट करके ताकि सबको अवेलेबल हो सके। थैंक यू डॉक्टर व्यास। नाउ वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम। दिस टाइम वी हैव द इंटरेक्शन फ्रॉम बैंगलोर, लखनऊ, चेन्नई, भोपाल एंड गुवाहाटी, बट सॉरी टू इन्फॉर्म दैट वी कुड नॉट लिसन फ्रॉम कोलकाता, अहमदाबाद, पुणे एंड त्रिवेंद्रम। आई रिक्वेस्ट द हीरोहोंडा ऑफिशियल्स अवेलेबल देयर एट दीज सेंटर्स दैट नेक्स्ट टाइम वेन एवर वी कंडक्ट द इंडक्शन एंड ओरिएंटेशन सेशन प्लीज गिव सम सिग्नल ऑफ योर प्रेजेंस एट द सेंटर एंड प्लीज डू इंटरेक्ट विद अस फॉर द बेटरमेंट ऑफ द प्रोग्राम। डॉक्टर मनोज, आई हैव वन रिक्वेस्ट, बेटर अमित वुड लाइक टू एड समथिंग टू एड्रेस हिज पीपल, सम मैसेज इफ ही वांट्स टू पास for Hero Honda officials and the students quickly. But yeah, first of all I'd like to just extend my heartiest congratulations to all the new centers, all the participants who have come to participate in this program, our officials, Hero Honda officials jo puri lagan se is program ko successful banane ke liye kaam kar rahe hain, aur is sab ke sath main sabka dhanyawad deta hu ki dheere dheere hum is program ko apne naye naye centers pe extend kar rahe hain। आप लोग के पॉइंट्स हम लोगों को रेगुलरली मिल रहे हैं,
वी वॉन्ट टू मेक दिस प्रोग्राम अ सक्सेस. इसके लिए ज्यादा से ज्यादा अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए कॉर्पोरेट ऑफिस में भी हम लोग काम कर रहे हैं, कुछ नए पोस्टर्स भी डेवलप हो रहे हैं, लीफलेट्स भी डेवलप हो रहे हैं, और उम्मीद करता हूं कि बहुत ही जल्दी कुछ नई प्रेस रिलीजेस वगैरह भी आप लोगों तक पहुंच जाएंगी और जल्दी ही इस प्रोग्राम को हम और अन्य अहमदाबाद एडिशनल सेंटर्स तक ले पाएंगे. हैदराबाद प्लीज. हैदराबाद. हेलो सर. यस. हेलो. गुड आफ्टरनून सर. गुड आफ्टरनून. हेलो. प्लीज गो अहेड क्विकली. हैदराबाद से मैं सिग्नल सेंटर से बात कर रहा हूँ सर. हाँ बताए. हेलो. हाँ. दुबई जाना चाहता हूँ सर मैं जाने को ये सर्टिफिकेट मुझे काम आता ना सर ये सर. बिल्कुल बिल्कुल. आपको ये सर्टिफिकेट न केवल दुबई में बल्कि विश्व के किसी भी हिस्से में आप इस सर्टिफिकेट को लेके जाएंगे तो निश्चित रूप से आपका काम होगा और उस कंट्री में जाने के लिए जो वीजा रिक्वायरमेंट है वहाँ भी ये सर्टिफिकेट और प्रमाण पत्र का आपको फायदा होगा. और इसके ये आपका आंसर हो गया आपका सवाल. दुबई जाना चाहते हैं बहुत अच्छी बात है, आप कहीं भी जा सकते हैं पर इस सर्टिफिकेट से निश्चित रूप से आपको फायदा होगा. ये आंसर है हैदराबाद के कॉलर के लिए. एंड आई थिंक वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम. I finally wind up this session and I thanks all those who are involved in this program at regional centers, at Hero Honda training centers and at headquarters my colleague Dr. Vyas and my staff here, Madam Manju Kalra, Pushkar, Manoj who are working for us day night for this program. And at the end I am also thankful to ENPC staff who has taken this pain to be here for this session of teleconferencing for conducting the induction and orientation session of CMSR program today. Thank you everyone. Thanks.